शहर हैदराबाद समेत तेलंगाना भर में मौसम ने अचानक रुख बदला है। साइक्लोन मोंथा के पेश नजर तेलंगाना समेत कई रियासतों में खुसूसी चौकसी इख्तियार की जा रही है। फौज को हाई अलर्ट पर रखा गया है। तूफान का असर तेलंगाना में भी नजर आ सकता है और अगले 2 दिनों के लिए शदीद बारिश का रेड अलर्ट जारी किया गया है। मुलुगु, भोपालपल्ली, कुत्तागुड़म और दीगर कई इलाकों में रेड अलर्ट जारी है। वहीं ऑरेंज अलर्ट जगतियाल, महबूबाबाद, कोत्तागुड़म, वरंगल, हनमकुंडा और जनगांव के लिए जारी किया गया है। यहाँ शदीद से शदीद बारिश हो सकती है। इतना ही नहीं, तूफान के जेर असर आने वाले इलाकों में 90 से 100 किलोमीटर फी घंटे की रफ्तार से तेज हवाएं भी चल सकती हैं।